मौलवी जी, आपका फोन बज रहा है। कृपया आप जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। किसी को बहुत ही अर्जेंट बात करना है आपसे। आपको चाहने वाले किसी ने तहे दिल से याद किया है। मौलवी जी, प्लीज पिक अप द कॉल। मैं तहे दिल से रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपको। आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है। कृपया आप फोन उठा लीजिए।